देखो प्यारे बच्चों, इसे इंग्लिश में पावर टिलर और हिंदी में भी पावर टिलर कहते हैं। यह खेत की मिट्टी को नरम बनाता है। इससे बीज बोना आसान हो जाता है। देखो प्यारे बच्चों, इसे इंग्लिश में ट्रैक्टर और हिंदी में भी ट्रैक्टर कहते हैं। यह खेत जोतने में काम आता है। यह भारी सामान भी खींच सकता है। देखो प्यारे बच्चों, इसे इंग्लिश में हार्वेस्टर और हिंदी में भी हार्वेस्टर कहते हैं। यह फसल काटने में मदद करता है। इससे समय और मेहनत बचती है। यह किसानों के लिए बहुत उपयोगी मशीन है। देखो प्यारे बच्चों, इसे इंग्लिश में स्प्रेयर और हिंदी में भी स्प्रेयर कहते हैं। यह फसलों पर दवा छिड़कता है। इससे पौधे सुरक्षित रहते हैं। यह फसल को बीमारियों से बचाता है। देखो प्यारे बच्चों, इसे इंग्लिश में सीड ड्रिल और हिंदी में भी सीड ड्रिल कहते हैं। यह बीज सही दूरी पर बोता है। इससे फसल अच्छी उगती है। यह खेती को आसान और बेहतर बनाता है। देखो प्यारे बच्चों, इसे इंग्लिश में रोटावेटर और हिंदी में भी रोटावेटर कहते हैं। यह मिट्टी को पलटता और मिलाता है। इससे जमीन उपजाऊ बनती है। यह खेत की तैयारी जल्दी करता है। देखो प्यारे बच्चों, इसे इंग्लिश में वाटर पंप और हिंदी में भी वाटर पंप कहते हैं। ये खेतों में पानी पहुंचाता है। इससे पौधों को सही मात्रा में पानी मिलता है। ये फसल को हरा भरा रखता है। देखो प्यारे बच्चों, इसे इंग्लिश में ट्रॉली और हिंदी में भी ट्रॉली कहते हैं। यह फसल और सामान ढोती है। इसे ट्रैक्टर के साथ जोड़ा जाता है। ये किसानों की मेहनत कम करती है। देखो प्यारे बच्चों, इसे इंग्लिश में कंबाइन हार्वेस्टर और हिंदी में भी कंबाइन हार्वेस्टर कहते हैं। यह फसल काटता और साफ करता है। यह बहुत तेज और ताकतवर मशीन है। यह किसानों का समय और मेहनत बचाती है।